Morning, everyone. I am Dr. Vasundhara Mehrotra from Panchkula, and I'm working as assistant professor in the Department of Repertory at Solan Homeopathic Medical College. Ma'am, And please I switch on your welcome. camera. Am I audible, ma'am? Ma'am, you are audible, but switch on your camera. Okay. But my camera is on. Yes, ma'am, you We are can visible. We can see you, Dr. Vasundhara. We can see you. Yes. Okay. Fine. So let me continue, sir. So I am Dr. Vasundhara Mehrotra from Solan Homeopathic Medical College. I'm working there as assistant professor in the Department of Repertory, sir. So me being here, let me just give you a brief introduction of myself. I happened to come across Dr. Rashi. She introduced me to Dr. Matharu. Already, I have heard about Dr. Matharu in my past, but I got a chance to meet him at Dhuri's seminar, which was I think it was organized in February this year. So it had been a really, really enlightening experience for me, and kind of it rekindled my quest for learning Dr. Sehgal's method. So as a student, I had a keen interest in learning. Basically, I think all the students, once we pass out from after we do our graduation, then there is a big question mark as to how actually to practically use the philosophy of homeopathy in clinic. So the same thing was with me, and I attended Dr. Sehgal's seminar in Delhi. Thereafter, I met Dr. Matharu sir in Dhuri, and he rekindled my quest for learning Sehgal's method of mind technology. Talking about Dr. Matharu sir, I think words will not be enough to explain his elegance, his wisdom, his knowledge about homeopathy. To begin with, I would like to tell you all that Dr. Matharu is a very renowned homeopathic physician in Dhuri, and his approach in clinical application of mind section of repertory, the rubrics present in mind section of repertory, is actually fantastic. So this is what I witnessed at Dhuri, and I would really, I'm so happy that Academy of Mind Technology gave me this platform wherein I could introduce the same thing to my students and to my own persons. I'm really, really very, very thankful to Dr. Rashi and Academy of Mind Technology and Dr. Matharu sir to give me this opportunity to introduce him to my students, to my own persons, and to the homeopathic fraternity in my acquaintance. So talking about Matharu sir, he is a renowned homeopathic practitioner from Dhuri, Punjab, who has a rich clinical experience of more than 40 years now. As about him, he is a very, very humble person and an excellent teacher who always had the passion to find the best way to practice homeopathy ever since his initial days. This passion led him to meet Dr. M.L. Sehgal sir in Delhi, wherefrom he got the knowledge of practical application of mind section of repertory. Only a keen and enthusiastic learner can satiate the quest of knowledge of his successors. So here we have with us our mentor, who has dedicated himself to the learnings and teachings of Dr. Sehgal's mind technology in homeopathic prescribing. We welcome you with our whole heart, sir. To you, sir, Dr. Matharu. Good morning, everybody. Thanks, Dr. Subraji. You have attended the seminar in Delhi and expressed your experiences. I feel too good because the message of my guru, Dr. M.L. Sehgal Sahab, I am conveying the message of my guru to everybody, and this is the result of my expressing the faith that Dr. M.L. Sehgal taught us, and the little things
I have used in my practice. And the very, very small things, very, very small, you can say, experiences, by acquiring little knowledge from the ocean of the knowledge of Dr. M.L. Sengalsov. And I have used that little knowledge in my practice. By using that little knowledge in my practice, I see very good results, and I want to share all these things with you. And I thanks Dr. Rashi. His great efforts are joining us, and she make a platform for learning and sharing. And credit go to her by sacrificing his practice, his personal life. She has, you can say, dare to do this. Very good job for all of us. Thanks, Dr. Rashmi. मैं आपके साथ बड़ी सिंपल सी बातें शेयर करना चाहूंगा कि हम हर रोज केस डिस्कशन करते हैं बट रूब्रिक बनाते हैं सब कुछ हम करते हैं. मैं थोड़ा सा एडिशन उस चीज में करना चाहूंगा कि जैसे लेक्सिस का केस बढ़ा दिया, हेलसेम्स का केस बढ़ा दिया, तो ये तो हेलसेम्स की कैपेसिटी है, होम्योपैथी की कैपेसिटी है, लेक्सिस की कैपेसिटी है कि पेशेंट ठीक होते हैं, बट वो दी कैसे जाती है, उसका यूज कैसे हो, ये हमारा पार्ट है. केस ठीक हो गया, लेक्सिस ने कर दिया, वो पार्ट अलग है, वो एक मेडिसिन की अपनी एफिशिएंसी है. तो ये पार्ट हमें समझना है कि लैकेसे से दी ही क्यों, वो कैसे सिलेक्ट किया हमने. तो ये कुछ पार्ट्स हैं जो हम आपके साथ में आज डिस्कस करना चाहूंगा कि जैसे वेरी वेरी प्रैक्टिकल हम आज करेंगे क्योंकि बेसिकली आई एम नॉट ए टीचर. I can't teach you as well as teachers can do, but my job is just to share my experience, share my learning. कि मैंने कैसे किया, कैसे कैसे छोटी छोटी बातों से केस निकल जाते हैं, हमने कैसे पेशेंट की बात को सुनना है और कैसे उसकी जो एप्लीकेशन है वो कैसे करना है. तो ये चीजें हम आपस में आज शेयर करेंगे. तो जैसे एक पेशेंट हमारे पास आते हैं तो वो पूरे डिटेल में बातें करने लगता है पेशेंट. सर ऐसा हुआ, पहले मैं ये था, पहले मेरे को ये प्रॉब्लम थी, वो अब ये हो गया, अब ऐसा हुआ. तो ये जो सब बातें हैं उनमें से हमने देखना क्या है कि किसके ऊपर हम, वो कौन सी चीज है या वो कौन सा एक उसकी मेंटल स्टेट है जिसके ऊपर हमने प्रेस्क्राइब कर, बस यही बात है. अगर ये बात हमने सीख ली कि इसको कैसे करना है तो फिर हमारा काम हो गया. तो इन्हीं बातों को हम आज फिर से दोहरा के सीखने का प्रयास करेंगे कि कैसे हम इन बातों को समझ पाए. हमारे गुरु डॉक्टर सहगल साहब ने और हमारे स्टीम टीचर्स डॉक्टर संजय सहगल साहब, डॉक्टर जुगेश सहगल साहब ने भी बहुत अच्छे से हमें पढ़ाया है कि कैसे केस को देखना है, कैसे केस को समझना है. मैंने विटनेस किया है डॉक्टर एमएल सहगल साहब को भी कि कैसे वो केस देखते थे, कैसे वो सिम्टम पूछते थे, उनका तरीका कैसे था. उसमें से थोड़ी बहुत बात जो मेरे समझ में आई मैं आपके साथ आज शेयर करूंगा. जैसे पेशेंट बताता है हमें कि मेरे को जी हेडेक हो रहा है, बहुत देर से मेरे को सिर दर्द हो रहा है, तो मैं कभी सोचा नहीं कि मैं कोई मेडिसिन ले लूं, बस मैं तो ऐसी ऐसी देखती रही कि ये तकलीफ तो मेरे भाग्य में लिखी है, अब ये नहीं हो सकता. और जो दुख था, मैं एक आपके पास एक लेडी का केस शेयर करना चाहूंगा
She is about 55 years old. तो उसने मेरे पास आके बताया कि डॉक्टर साहब मैं बहुत तकलीफ में हूँ, इतनी तकलीफ मुझे हो रही है कि मैं क्या बताऊँ आपको, मेरा पूरा जीवन ऐसे ही बीत गया दुखों को झेलते झेलते। ये सब बातों को अगर हम यहाँ इसी पार्ट पर पेशेंट को समझने की कोशिश करेंगे, ये बिल्कुल इंटायरली एक डिफरेंट सेट हमारे सामने आए। तो फिर आगे जस्ट पेशेंट को स्पेस दीजिएगा, उसको मौका दीजिएगा कि वो आपके साथ अपनी पूरी बात कहे। वो कौन सी बात जो उसको एक्चुअली में तकलीफ दे रही, वो चीज को हमने पकड़ना है कि वास्तव में वो ऐसी क्या चीज है जो उसको तकलीफ दे रही है और वो किस चीज के लिए आपके पास आई। वो कौन सी चीज है जिसकी वजह से वो उसने आपको अप्रोच किया, आपकी मदद लेने के लिए आई। ये जब दोनों चीजें हमें समझ में आ जाएंगी तो बिल्कुल हमारे पास कोई और झंझट की बात रहेगी नहीं। दोनों चीजें, पेशेंट को क्या चीज है वो जो उसको टॉर्चर कर रही है, उसका टॉर्चर पॉइंट, उसका सेंसिटिव पॉइंट उसकी पर्सनैलिटी में कहाँ पड़ा हुआ है, वो क्या वजह है जिसके वजह से वो, जिस वजह से वो परेशान हो रही है। और अल्टीमेट आप देखिए, इस पेशेंट की यात्रा में आपको बता रहा हूँ एक मोस्ट प्रैक्टिकल बात हम करेंगे। बहुत केसेस हम बहुत ही करते रहते हैं, आज भी एक वो केस करेंगे, बट नशल में बताने से रूबरी की नॉलेज आ जाती है, पर लेकिन उस रूबरी को ढूंढना कैसे है वो कभी हम मिस कर जाते हैं। तो उसने बताया कि ऐसा ऐसा, मेरी मैरिज को 52 इयर्स की है और 26 साल से उसको दर्द हो रहा है, हेडेक हो रहा है। तो यहाँ तक हम एक डिफरेंट सेट का रूब्रिक्स बना लेंगे। उसके बाद पेशेंट ने बोला कि सर मेरी मैरिज हुई तो वो हस्बैंड का जो बिहेवियर था वो बिल्कुल ही उचित नहीं था मेरे साथ, ही वाज नॉट फिट फॉर मैरिज, और उसने मेरे को टॉर्चर भी किया, वो नशे करता है, हमारे पंजाब में पुक्की बोलते हैं जो एक्चुअली ओपियम जिससे निकलती है, वो होता है उसको ड्राई करके लोग उसको पाउडर बना के खाते हैं, उसको बोलते हैं, वो ये भी करता है, वो ड्रिंक भी करता है, वो झूठ बोलता है और मेरे को हमेशा उसने परेशान किया हुआ है। तो ये चीजें वो बहुत परेशान करती थी। मैंने बोला कि अब आपको अब क्या दिक्कत है जिसकी वजह से आप पाए। डॉक्टर साहब मैं बहुत देर से मैंने सोचा था कि मैं कोई ट्रीटमेंट नहीं लूंगी, मेडिसिन क्या करेगी मेरे लिए, मैं कोई दवाई नहीं लेना चाहती, क्यों ये जो मेरी बीमारी है उसकी उसका इलाज दवाइयों में नहीं हो सकता, दवाई क्या करेगी मुझे, दवाइयां नहीं काम कर सकती, मेडिसिन लेने का तो कोई फायदा नहीं, तो फिर अब मेरे पास क्यों आई। अब डॉक्टर साहब मेरा बेटा आपके पास आया था, 1 महीना हो गया, वो भी बहुत ही परेशान रहता है, वो मेंटल अपसेट, मेंटली अपसेट जैसा भी लग रहा है, और मुझे चिंता भी थी कि ये लड़का अपने पापा जैसा ना हो जाए, और एक ही मेरा बेटा है, वो बेटा आपके पास आया था तो वो एकदम इतना अच्छा ठीक हो रहा है, मैंने कभी सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी दवाइयां कुछ काम कर सकती हैं। तो मेरे बेटे ने बोला कि मम्मा मैं आपको अपने डॉक्टर से दिखलाता हूँ, आप जरा उनसे एक बार मिलके तो देखें। लेकिन फिर भी मेरे मन में यही था कि मेडिसिन से मेरा क्या हाल हो सकता है, तो मेरी दिक्कत है, मेरी दिक्कत तो वास्तव है, ये तो सर्कमस्टांशियल है, ये एटमोरिफिक इफेक्ट को मैं कैसे दूर कर कोई कर सकता है,
ये तो रिश्तों की बात है ना, जो टॉर्चर चीजें बीजे को कर रही है, तो उसका टॉर्चर कोई कैसे कर सकता है, मेडिसिन कैसे हो सकती है उसकी? बात उसकी भी बिल्कुल सत्य लग रही है कि ये कैसे हो सकता है, पर उसने ये मेरे को बताया कि डॉक्टर साहब इतनी देर होगी झेलते झेलते, सब दुख झेलते झेलते, अब लास्ट में मेरे को ये लग रहा है बस मेरा बेटा ठीक हो जाए, बस इसकी चिंता मेरे को तकलीफ दे रही है। और तो मैंने सब कुछ अभी जिंदगी का खत्म हो ही गया, मैंने देख लिया, अब कोई चिंता करने का फायदा नहीं, और ये चीज मेरे को परेशान कर रही है कि बस मेरा बच्चा ठीक निकले, मेरे बच्चे की सेहत ठीक हो जाए, ये चीज मुझे परेशान कर रही है। मेरे को बहुत बार ये लग रहा है कि इतना बड़ा हो गया है बच्चा, उसका बच्चा 28 के करीब हो गया है, और 27 या 28 के करीब है, तो वो अब ना तो कोई पढ़ाई में इतना कामयाब हो रहा है, उसके जो आदतें हैं वो भी अपने पापा जैसी लग रही हैं, बट वो नशा कोई नहीं करता, पर मुझे ये चिंता रहती है कि मैंने अपना जीवन तो खराब कर ही लिया, उसमें तो मुझे कुछ मिला नहीं, लेकिन मुझे चिंता ये रहती है कि मैं अपने बच्चे को भी कुछ सही सेध नहीं दे पा रही, बस ये चीजें मुझे इतना तंग करती हैं, मेरा मन बेचैन होता रहता है, मैं कभी चैन से रह नहीं पाती, फिर मेरे को अंदर से तकलीफ होती रहती है बस, और मेरे को कोई चिंता नहीं, मैं अब और किसी की चीज के बारे में सोचती नहीं, बस मैंने तो यही देखा है कि बस अब मेरी बच्चे की सेहत ठीक हो जाए और सब ठीक हो जाए। फिर मैंने बोला कि आपको दिक्कत क्या है, उसने मुझे बोला कि यहाँ पर एपिगेस्टिक रीजन, यहाँ पर मेरा इतना भारीपन इतना टाइट रहता है, बहुत बड़े बड़े डकार आते हैं तो थोड़ी सी शांति मिलती है, और इतना जलन होती है, बहुत ही सालों से मैं एसिडिटी से पीड़ित, जलन होती है, बर्निंग होती है, अब हम इसकी यात्रा को जब से इसने बयान किया तब से मैंने समझने की कोशिश की इसको कि भाई कैसे उस समय अगर वहीं पे हम स्टॉप कर देते तो अलग से रूब्रिक बनते और उसके आगे वाला स्टेप हम देखते उसके अलग से रूब्रिक बनते, लेकिन लास्ट स्टेप जिसमें वो दोनों बातें जो मैंने आपके साथ शेयर की, वो तकलीफ, वो चीज, वो कोई इवेंट जो उसको तकलीफ दे रहा है, वो क्या, वो वहां पर है वाकई, वो ऐसी क्या बात है जिसकी वजह से वो पीड़ित हो रही। अब लास्ट में उसने यही बताया कि बस मेरे बच्चे की अब चिंता रह रही है, अब तो बाकी तो सब कुछ मैंने छोड़ दिया, कुछ भी होने वाला नहीं है, लेकिन पर वो बच्चे की चिंता मुझे बहुत सता रही है, वो कहाँ से पेस चला और कहाँ पर जाके एंड हुआ, यही सब कुछ है हमारे माइंड टेक्निक में, हमने देखना कैसे है, हमने बात को समझना कैसे, जब हम जिस बात को समझ पाएंगे कि वास्तव में समझने जैसी बात है क्या पेशेंट में जो उसको तकलीफ दे रही है, तो फिर हमारा काम। ये बड़ा छोटा सा केस देखने में लग रहा है, मेरे को 20-25 मिनट उस लड़की ने बात की, पूरी अपनी हिस्ट्री बताई, तो बोला कि सर मेरे को अभी कोई खाने पीने में कोई मेरा दिलचस्पी नहीं, जैसे लड़कियों को होता है कि मैं कपड़े पहनूं, मैं अच्छे से तैयार होकर रहूं, सब चीजें मेरी जिंदगी में खत्म हो गई हैं और मुझे इन चीजों में कोई इंटरेस्ट रहे ही नहीं, मेरी अपनी पर्सनल लाइफ भी जीरो के समान ही रही, पता नहीं कैसे इस बच्चे ने जन्म ले लिया, वो तो बिल्कुल ही ठीक नहीं थे, आप समझ रहे हैं कि ही वॉज नॉट एक्चुअली इवन फिट, तो
मैंने अपना जीवन नरक जैसे गुजार करके मैंने तो सोच ही लिया था कि अब मेरी कोई ये तो कोई दवाई इसकी हो ही नहीं सकती। तो मैंने उसको मेडिसिन दी, बच्चा भी पहले ठीक हुआ था, उसको मैंने नक्सलों का दी हुई है, अब भी बहुत अच्छा रिजल्ट उस लड़के का आ रहा है। तो वो लड़की मेरे पास 15 दिन के बाद में, 10 दिन के बाद में सॉरी, मैंने उसको बुलाया। 10 दिन के बाद उसने बोला कि डॉक्टर साहब, ये जो याप मेरे को इतने सालों से बन रहा था वो बहुत ज्यादा ठीक लग रहा है। अब मैंने कोई याप की गोली एंटासिड वगैरह, जो इस पेशेंट सिंपल भाषा में बोलते हैं, मैं एक्चुअली हिंदी भाषा को इसलिए चुना है कि पेशेंट की जो एक्चुअल हब हब हमें प्रॉपर समझ आए। हमारे इलाके में या तो पेशेंट हिंदी बोलते हैं या पंजाबी बोलते हैं, आपके अलग मतलब तीसरी लैंग्वेज को बहुत कम लोग, कम पेशेंट यूज करते हैं इंग्लिश को। इसलिए जो इंग्लिश में पेशेंट के हाव भाव को व्यक्त करना वो उतना प्रॉपर हो नहीं पाएगा, इसलिए मैंने हिंदी भाषा को चूज किया है कि ये वेरी कॉमन लैंग्वेज है और हर आदमी को ये चीज इजीली सुटेबली है और समझ आती है। तो उसने बोला कि ये तेजाब तो बिल्कुल मेरे को ठीक लग रहा है, जहां से थोड़ा थोड़ा नीचे नीचे होना शुरू हो गया और साहब मेरा सर दर्द भी बहुत कम हो रहा है, तो मैं ठीक फील कर रही हूँ। तो मैंने और सैक्लेक दी उसको, नेक्स्ट 10 डेज के बाद में बुलाया। तो ये केस बड़ा एक विचित्र सा केस मेरे को लगा कि मैं आपके साथ शेयर करूं, कितने डिफरेंट डिफरेंट सेट ऑफ रूबरिक इसमें चेंज होते गए, एक कहां पर जाके अटका पेशेंट और वहां से पेशेंट निकल गया। वास्तव में जहां अटका होता है निकलता ही वहीं से है, पीछे वाली यात्रा से कुछ नहीं होता। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है, आई मे बी रॉन्ग, आप अपनी प्रैक्टिस में ट्राई करके देखेंगे, जब कोशिश करेंगे तो आपको पता चलेगा कि वाकई ये बात सत्य है। अगर आपको सत्य लगे तो आपने इसको अपनी प्रैक्टिस में यूज कर। तो 10 दिनों के बाद पेशेंट ने बोला कि सर मैं, उसने अपने बेटे को बाहर भेज दिया, वो भी साथ में आया था, बेटा आप बाहर बैठिए मैं डॉक्टर साहब से बात करूं। उसने बोला कि डॉक्टर साहब अब कुछ अजीब सा होने लगा, मैं क्या बताऊंगा, वो तो मेरे भाई जैसे हुआ सर। जो इतनी मेरे मन के अंदर कोई बात ही नहीं थी, कभी मैंने सोचा ही नहीं था कि मैं अच्छे कपड़े पहनूं। अगर हम यही रूपरेख को मेन ले जाते हैं, डिफरेंस टू पर्सनैलिटी, ये वो तो वो अपने बीरिंग्स के बारे में कोई चिंता नहीं करती और मेडिसिन में चले जाते। उसने बोला कि सर अब मेरा ना लग रहा है कि मैं कपड़े अच्छे पहनूं, उसके व्हाइट हेयर्स थे, बोले कि डॉक्टर साहब मैं, मेरा मन लगता है कि मैं डाई भी लगा के रखूं। ये बातें अंदर से मेरे को ये लग रहा है कि मैं ये क्या कर रही हूँ, बट अब अंदर से आ रहा कि मैं हेयर भी कलर कर लूं और थोड़ा अपना कपड़े वगैरह अच्छे ढंग से मैं पहनूं, और सब मेरा ना ऐसा लग रहा है कि मैं अपने लिप शेड वगैरह और लगाऊं और मैं अच्छे से तैयार होकर रहूं। मैं क्यों नहीं अच्छी लड़की हूँ जैसे मैं, लड़कियां तैयार होती हैं वैसे, बट जब मैं सोचती हूँ कि मेरे जीवन में है ही क्या, फिर मैं चुप कर जाती। लेकिन अब आपकी मेडिसिन के बाद में ये चीजें होनी, तो मैंने उनको बताया कि कोई बात नहीं, आप थोड़ी देर और वेट कीजिए। नेक्स्ट 10 डेज के बाद में मैं, 1 महीना हो गया, थर्ड टाइम पेशेंट मेरे पास आया, उसको मैंने बुलाया, तो इतनी खुश नजर आ रही थी, इतनी खुश नजर आ रही थी कि चेहरे का नूर ही चेंज हो। उसने लिपस्टिक लगाई हुई और अच्छे कपड़े पहने हुए और हेयर्स को भी उसने अपना सही किया हुआ कलर वगैरह करके। तो डॉक्टर साहब आपकी मेडिसिन ने तो मेरे जीवन में उजाला कर दिया, ये उस पेशेंट के वर्ल्ड, आपकी मेडिसिन ने तो उजाला कर दिया मेरे जीवन के अंधेरे को, ऐसे धकेल दिया जैसे हम अंधेरे में लाइट की स्विच ऑन कर देते हैं। अब तो मुझे इस बात की भी चिंता नहीं है वो मेरे साथ कैसा बिहेव है, कैसा मेरा जीवन निकला,
मैं तो साधुओं जैसे जीवन निकालना है, मेरा तो कोई ऐसा के साथ रिलेशन भी नहीं था, बट अब सारी चीजें मेरे मन में आने शुरू हो गई। क्या डॉक्टर साहब उसका भी कोई इलाज हो सकता है हस्बैंड का? मैं कहा क्यों नहीं, हर रोग जो है वो मन से उपजता है। हम क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, क्या पहनते हैं, वो हमारे सेंटर से जाता है, और सेंटर टू फिर पेरिफरी वो विकसित हो जाता है। जैसे आपके मन के अंदर आया कि मैं कोई तैयार नहीं होना, कपड़े नहीं पहनना, ये सब अपने आप आ रहा था, ये मन का थॉट था, लेकिन उसका जो एक्सप्रेशन पेरिफ्री में बॉडी में आया, आपने कपड़ा पहनना छोड़ दिया, आपने तैयार होना छोड़ दिया, ऐसे ही अब जो वो करता है उसका भी सेंटर कहीं पे डिस्टर्ब है। जब हम उसको मेडिसिन देंगे, कोई आदमी नहीं चाहता कि मैं घटिया चीजें खाऊं, घटिया सोचूं, घटिया काम करूं, किसी से जलसी करूं, किसी का नुकसान करूं, ये सब एक बीमार मानसिकता के लक्षण होते हैं। भाग्यशाली हैं वो लोग जिनके मन के अंदर कोई जलसी नहीं होती, किसी के साथ ईर्ष्या नहीं होती, किसी के साथ कोई द्वेष नहीं होता, कोई लालच नहीं होता, कोई किसी को हार्म करने की इच्छा नहीं होती। रियली में वो भाग्यशाली लोग होते हैं, दे आर ब्लेस्ड विद गॉड। तो मैंने उसको बोला कि भाई अगर उसका जो मेंटल स्टेटस चेंज हुआ है, वो ये इतनी गंदी चीजें खाता है, इतना गंदा रहता है, इतना गंदा बिहेव करता है, गाड़ियां निकालता है, जलसी करता है, डाउट करता है, वो ठीक हो सकता है? तो ये पार्ट यहीं पे खत्म होता है। अब वो आएगा तो मैं उसको देखूंगा, लेकिन मैंने इसलिए बताया इसका रिलेशनशिप इस पेशेंट के साथ में जुड़ा हुआ है। तो इन 10 दिन के बाद में उसने बोला कि डॉक्टर साहब ये तो मेरी तो जीवन ही चेंज हो गया, मैं तो पूरा एकदम क्लियर हो गई, और वो 26 साल से जो हेडेक मुझे रोज तंग करता था, मैं दवाइयां ले लेके हार गई थी, वो हेडेक तो मेरा एकदम ठीक हो गया है। एक बार छूट मेरे को नजला जुकाम होना शुरू हो गया, इतनी छींकें आती हैं, इतना डिस्चार्ज निकलता है नोज से, लेकिन मेरी बॉडी हल्की होनी शुरू हो गई। 1 महीने में मेरा कम से कम 5 किलो वेट कम हो गया। ये कमाल हमारे गुरु जी की शिक्षा का है, जो मैंने देखा अपनी थोड़ी सी चीज को मैंने अपनी प्रैक्टिस में यूज किया, और मैं आपको वो बता रहा। मैंने उस पेशेंट को आरसेनिक 30 दे दिया। आरसेनिक 30 देने के बाद ये उस पेशेंट का जो मैं आपके सामने बता रहा हूँ, ये वो चीज है, तो उसका इफेक्ट ये उसका जीवन ही चेंज हो गया। अब मैं उसकी वीडियो तो खैर नहीं आपको शो कर सकता, क्योंकि फीमेल होने की वजह से वो, और ये वातावरण ही ऐसा है कि उसको हम ओपनली नहीं दिखा सकते, आपके साथ शेयर कर। तो पेशेंट ने एक रूब्रिक और है, इसमें ऐड नहीं किया, लिखा नहीं है, आप निकाल के देख लेना। और उसको पेशेंट को ये लगता है कि मेडिसिन मेरे लिए कोई मेडिसिन नहीं है, मेडिसिन इज यूजलेस फॉर इज रिकवरी, ऐसा कुछ रूब्रिक है, आप निकाल लेना। मैंने इसमें लगाया नहीं, सबसे पहले डेस्क रिकवरी हो। उनको लगा बस अब मेरा तो कोई ट्रीटमेंट है ही नहीं, कोई मेडिसिन है ही नहीं है, आप मेरे बोलते बोलते पेज वो रूब्रिक निकाल लो, अगर निकाल सकते हो, मेरा लैपटॉप दूर है। तो डेस्क पे रिकवरी हो, लग रहा है कि मेरे को बच्चे की इतनी चिंता हो रही है कि बस इसका भविष्य अब बन जाए मेरी जीवन तो चलाने, एंग्जाइटी चिल्ड्रन। और दूसरी एंग्जाइटी क्या हो रही है उसको, कि मैं अपना फर्ज पूरा नहीं कर रही, मेरे मेरी अपने ही सेहत इतनी बुरी हो गई है, घर का वातावरण बुरा हो गया है, उसकी वजह से मेरे मन के अंदर एक टेंशन बनी रहती है कि मैं अपना फर्ज मेरे बच्चे के लिए जो बनता है वो भी नहीं पूरा कर रही। मैंने बहुत ही बार ये रूब्रिक्स को डिस्कस किया है, कई बारी जो बार बार हम लोग इकट्ठे बैठने वाले हैं वो सोचते होंगे शायद के वही रूब्रिक को कई बार रिपीट करते हैं, पर आप जी सोच के देखिए कि पेशेंट आपके पास कहता क्या है। ये कॉमन बातें हैं जो ह्यूमन पर्सनैलिटी के साथ जुड़ी हुई है,
किसकी चिंता होगी आगे? सबसे पहले मां को किस बात की चिंता होती है? सबसे पहले उसके लिए बच्चा है, अपना फर्ज बनता है। और भी आपको जब भी कोई ऐसे किस्से आएंगे तो ये रूब्रिक तो बिल्कुल आएंगे ही साथ। तो मैं कहता हूं कि यस, हाँ, डाउटफुल रिकवरी ऑफ मेडिसिन इज यूजलेस, ये उस पेशेंट का रूब्रिक था। मैंने इसमें लगाया नहीं, लेकिन आप इसको ऐड कर लीजिए। लगता है कि इस चीज की कोई दुआ नहीं है। तो उसको लगा एंग्जाइटी ड्यूटी शी हैज नॉट डन, ये मैंने बहुत बार रूब्रिक यूज किया है और बहुत ही बार काम आता है, और कुछ देर ही मैं ऐसा करूंगा। उसके बाद जो मैंने रेयर रूब्रिक्स यूज किए, फिर हम उसकी भी स्टडी करेंगे, लेकिन वो रेयर रूब्रिक जो है वो बहुत ही रेयर ही काम आते हैं। जो कॉमन यूज होने वाली बातें हैं, मैं इसलिए उनको डिस्कस कर रहा हूँ ताकि हर आदमी उसको पकड़ पाए, हर आदमी को उसका लाभ मिले। तो ये है एंग्जायटी ड्यूटी एज इफ ही हैड नॉट डन हिज ड्यूटी। जितने मॉरली सेंसिटिव पीपल होते हैं उनमें यही बात होती है। बेस्ट पे रिकवरी ऑफ डाउटफुल रिकवरी ऑफ मेडिसिन इज यूजलेस। तो ये रूब्रिक मैंने उसको लिए के लिए, और RSENIC 30 मैंने उनको दी। बहुत ही बाखूबी कमाल उस पेशेंट का मैंने देखा। और एक छोटे छोटे केस मैं और आपके साथ डिस्कस करूंगा। जैसे रूब्रिक को हम कैसे बिल्ड कैसे करते हैं, ये ईंटे हैं, बिल्डिंग जिससे बनती है वो ईंटे हैं, जिससे बिल्डिंग बनते बनते खड़ी होके इतनी बड़ी बिल्डिंग बन जाती है। और फिर रूब्रिक को बनाना कैसे, ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात। इसके पीछे वही रीजन है कि पेशेंट किस बात के ऊपर स्ट्रेस देता है, हम उसकी भावनाओं को एग्जैक्टली समझ के उसकी भाषा को रूब्रिक में कन्वर्ट करना। फिर जो रूब्रिक बनेगा बिल्कुल वो सत्य आएगा, उसकी मेडिसिन पे बिल्कुल सही काम करेगी। और सही मेडिसिन का रिजल्ट कैसे दिखना है, वास्तव में पेशेंट की भाषा पे नहीं जाएंगे। जब भी हम मेडिसिन देंगे, मेडिसिन देने के बाद में उसका जो एक्सप्रेशन है मेडिसिन का, पेशेंट के चेहरे के ऊपर आपको दिखाई पड़ जाएगी। पेशेंट के चेहरे का नूर, उसके चेहरे की पॉजिटिविटी आपको सब बता देगी कि आपका पेशेंट ठीक होने जा रहा है। ये तो विदिन 10 to 15 मिनट्स भी आ जाएगा आपके सामने। आई हैव एक्सपीरियंस दिस एंड विटनेस दिस। आप में से भी काफी लोग हैं जिनको मैंने ये सब चीजें दिखाई हैं। ये बात नहीं है कि कोई एक आध ठीक हो गया कि इस जिंदगी में तो उसी को हम पीटते रहे, ऐसा नहीं। ऐसा करने से आपकी प्रैक्टिस बहुत लंबे देर नहीं चलेगी, ये तो रिजल्ट ही है जो आपकी प्रैक्टिस को कैरी ऑन करते रहेंगे। तो ये आर्सेनिक का केस, काइंडली इसको आप ध्यान से देखना जो बातें मैंने आपसे कही, कैसे पेशेंट की यात्रा थी, कैसे कैसे सिम्टम को इग्नोर किया और उन सिम्टम को कैसे पकड़ा जिसने, जो सिम्टम जो बातें उसकी पर्सनैलिटी को डिस्टर्ब कर रही थी। तो एक और छोटा सा केस आपके साथ में डिस्कस करूंगा। बड़ा एक अच्छा रूब्रिक जो मैंने कभी मेरे को ख्याल नहीं रहा बताने का, और मैंने बहुत ही बार यूज किया है इसको। तो ये एक लड़की का केस है, ये भी एक लड़की का केस है। वो उसकी एज अप्रोक्सीमेट 41 के करीब, ये कुछ देर पहले का केस है, मैं भूल गया कभी डिस्कस नहीं किया उसे। अप्रोक्सीमेट 1 साल की बात है। तो ये लड़की मेरे पास आई कि डॉक्टर साहब मेरे को पीरियड नहीं हो रहे, बहुत देर से पीरियड बंद हो गए हैं मेरे, तो इससे बड़ी तकलीफ रहती है, मेरा शरीर फूल गया है, मेरा वेट बढ़ गया है और शरीर में ताकतें ही नहीं रही, और बिल्कुल ही एनर्जी इतनी कम हो गई है, कुछ काम कुम भी नहीं मैं कर पा रही। मैंने उनसे पूछा कि और कुछ ये कैसे हुआ,
हाँ, इसमें मैं एक बात और आपसे शेयर करना चाहूंगा। कभी भी मैं अपनी प्रैक्टिस में लीडिंग क्वेश्चंस नहीं पूछता। मैं पेशेंट को एक्सप्रेस करने के लिए उसको स्पेस देता हूँ। आप उसके साथ फ्रेंडली होना है, एक्स्ट्रा फ्रेंडली भी नहीं और रूड भी नहीं, इमोशनलेस उसके सामने स्टैचू जैसे रहना है। ये पेशेंट आप वो पढ़ ना पाए, उसको ये लगा कि जैसे बेलगाव एक पर्सन होता है किसी की तरफ देखता है, पेशेंट ऐसा ही महसूस करे। पेशेंट को ये भी ना लगे कि आप उसको इंक्वायरी कर रहे हैं, आप उसमें से कुछ खोजना चाहते हैं। उसको कुछ भी नहीं लगना चाहिए, बस उसको यही लगे कि मैं डॉक्टर के पास आया हूँ। डॉक्टर इज वेल कंसर्न्ड विद मी। आप उसको ऐसा वातावरण दे दीजिए, फिर वो आपके सामने पूरा एक्सप्रेस करेगा। ये लड़की ने वैसे बताया मेरे पास कि मेरे को पीरियड नहीं हो रहे हैं, उसकी वजह से मैं बहुत दुख में, बहुत ही तकलीफ हो रही है मुझे। इतना बॉडी एक्स रहती है, पेट बड़ा बड़ा हो गया है और सिर दर्द भी रहता है। जब से पीरियड नहीं हो रहे तब से मैं दिक्कत में। मैंने पूछा, आपको ये दिक्कत शुरू कैसे हुई? ऐसे ही आपको ये बातें जो आप मेरे को बता रही हैं, इसकी वजह क्या? सर, वजह तो बस आप पूछिए बात। बहुत देर से मैं तकलीफ में हूँ और पीरियड बंद हुए को भी बहुत देर हो गई है। तो मेरे घर का वातावरण ठीक नहीं है, तो मैं मेरे को टॉर्चर करते रहते हैं घर वाले कि तू भद्दी लगती हो देखने में, तू तैयार नहीं होती प्रॉपर, तुम इतनी लेजी हो, कोई काम नहीं करती, कोई कुछ नहीं करती। हस्बैंड बोलते हैं कि तेरे को कुछ काम बोलता हो तो 1 घंटा 1.5 घंटा लगाती है छोटे से काम करने के लिए। तो मैं क्या करूं? अब मैं जैसी हूं तो मैं इसको चेंज कैसे कर सकती? सर, कभी कभी तो ना मेरे मन में इतने बुरे ख्याल आते हैं, मैं इस बुढ़िया को ना खत्म कर दूं। और मैं कभी कभी कोशिश भी करती हूँ, कभी इसकी सब्जी में मिर्ची ज्यादा डाल देती हूँ, कभी कभी मैं इसको टॉर्चर करने की कोशिश भी करती रहती हूँ। मेरे मन में आता है कि भाई मैं ऐसी व्यक्तित्व की मालिक नहीं हूं, मेरे संस्कार ऐसे नहीं है, मेरे माँ बाप ने मुझे ये शिक्षा कभी नहीं दी कि किसी का बुरा सोचो। सर, करूं क्या? ये आत्मा से अंदर से आवाज तो आती है कि भाई ये जो करती है करने दे, मैं मुझे ऐसा करना नहीं चाहिए, पर फिर भी मैं कर ही देती। सर, मुझे अच्छा नहीं लगता ये काम करना, और मैं किसको बताऊं? पति वो भी नहीं सुनते बात, और मैं बहुत देर से इन बातों से तकलीफ झेलते झेलते मेरा ये हाल हो गया कि अब मेरे को पीरियड भी बंद हो गए और मैं इतनी तकलीफ में आ रही। पूरा दिन टॉर्चर होता रहता है, कभी परिवार का, कभी ससुर जी बोलते रहते हैं ये सास ने तो लहू पी लिया मेरा। और मेरे में मन में बहुत आता है कि मैं अपनी बात अपने माता पिता के पास करूं, पर फिर वो मैं नहीं कह पाता। फिर मैं हिम्मत नहीं होती कि मैं उनको कुछ अपनी बात बताऊं। ये पेशेंट की हिस्ट्री है, तो मैंने उसको सिम्टम्स को देखा, उसको समझने की कोशिश की। जो उसकी मेजर कंप्लेंट कि मुझे पीरियड नहीं हो रहे, इतनी तकलीफ हो रही है बॉडी को, इतना हो रहा है, तो मैंने उनको देखा सुना। और एक तो सबसे बड़ी बात उसने बताया कि आत्मग्लानि होती है कि मेरी आत्मा की आवाज आती है कि भाई तुम ये काम ना कर, मैं फिर भी करती रहती और अपने मन की बात कह नहीं पाती। टॉर्चर होने के बाद भी मैं
नहीं कह, ये क्या है? क्वाड्रिस ओपिनियन विदाउट परिस टू एक्सप्रेस ओन, अपने मन की बात को, अपना जो ओपिनियन है जिसके वजह से उसको तकलीफ होती है वो कह नहीं पा रही अपने मन। इनडिफरेंस कॉन्शियस टू द डिक्टेट्स ऑफ, ये क्या है? जब हम कुछ भी कर्म करते हैं, कोई गलत करने की कोशिश करते हैं, आत्मा की अंदर से आवाज आती है कि भाई जी मैं बुरा कर्म क्यों कर रहा हूं, मैं किसी की चुगली क्यों कर रहा हूं, मैं किसी के बारे में बुरा किसी के पास क्यों कह रहा हूं, ये मैं जलसी इतनी क्यों कर रहा हूं, जिसके लिए मैं जलसी कर रहा हूं, जिसके लिए मैं बुरा कह रहा हूं, उसने तो मेरे साथ कभी बुरा बिहेव किया ही नहीं, मैं फिर भी, आत्मा तो आती है अंदर कि भाई मैं ये काम नहीं करूं, पर फिर भी वो ऐसा कर्म कुछ लोग कर जाते हैं, उसको बोलते हैं इनडिफरेंस कॉन्शियस टू द डिक्टेट्स ऑफ। ऐसा कभी नहीं होता कि आपकी आत्मा आपको अंदर से कोई आवाज ना दे, उसकी आवाज आती है क्योंकि परमात्मा ही हमारे अंदर बैठा हुआ है, ये हरि का मंदिर है, वो ही विराजमान है, वो हमें बताता तो है कि भाई तुम गलत काम कर रहा है, लेकिन फिर भी हम किसी के इंप्रेशन से, किसी की बात मान के या कोई अपने मन की बात ना मान के वो कर्म कर देते हैं जो निंदनीय कर्म होता है, तो उसको हम बोलते हैं इंडिफरेंस कॉन्शियस टू द डिक्टेट्स ऑफ। कॉन्शियस डिक्टेट करती है, कहती है कि नहीं ये कर्म नहीं करना चाहिए, लेकिन हम फिर भी कर जाते हैं, उसको ये बोलते हैं क्वाड्रिस ओपिनियन विदाउट परिस टू एक्सप्रेस ओन। एंग्विश एमेनोरिया ड्यूरिंग, ये एक अलग बड़ा अच्छा सिम्टोम मिला, और मेरे ख्याल में इसमें मेडिसिन भी शायद ही होगी, नहीं कुछ मेडिसिन, हाँ दो मेडिसिन था इसमें, और ये बड़ा अच्छा काम का रूब्रिक मेरे सामने आया कि एंग्विश एमेनोरिया ड्यूरिंग ग्रेफाइट्स वास गिवन टू हर। ग्रेफाइट्स देने के बाद में उस पेशेंट में मैंने उसको, उन दिनों में मैं साइक्लिक ज्यादा दे देता था, एक एक महीने के बाद पेशेंट आते थे, और एक महीने के बाद में वो लड़की आई थी, उसके चेहरे के ऊपर बड़े बड़े पिंपल्स थे और ब्लैकिश सा चेहरा हुआ हुआ था, मोटी थी, वेट काफी बड़ा हुआ था, पेट भी काफी बड़ा हुआ था, और एकदम सुस्त डलनेस थी उसमें, डेली धीरे धीरे डेली कामों में भी बड़ा स्लो स्लो काम करती थी। इसमें और भी एक रूब्रिक है, वो मैंने लगाया नहीं है, लेकिन वो रूब्रिक मैंने अब पढ़ा है, बहुत सालों से पढ़ा, लेकिन उस पेशेंट को जब मैंने देखा था तब मुझे इस रूब्रिक का मैंने इस्तेमाल नहीं किया था उस पेशेंट के ऊपर। स्लोनेस इन पर्पसेस, ये रूब्रिक है इसका, कोई भी काम करने में एकदम धीरे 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 ऐसे ही बैठे रहना, वो काम करना तो धीरे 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 करना, इतनी लेचनेस होती है उसमें, स्लोनेस पर्पसेस से, तो बट मैंने इसमें नहीं लगाया। लगता उस पेशेंट का एकदम वेट कम होना शुरू हुआ, उसकी स्किन इतनी मोटी मोटी लग रही थी, यहाँ से भी बहुत भारी भारी, यहाँ से जो हाथ है एक्चुअली सॉफ्ट स्किन होनी चाहिए, लेकिन वो इतनी मोटी मोटी भारी भारी स्किन लगती थी। और उसने ये भी बताया कि सर जब कोई ब्लड लेना होता है ना मेरा, कोई मैंने सैंपल टेस्ट करवाना होता है, मेरे वेन से तो निकलता ही नहीं, इतनी चमड़ी सख्त है, वो डॉक्टर बोलते हैं कि आपकी चमड़ी आपकी इतनी सख्त है इसमें नीडल भी नहीं जल्दी जाती। जी मैंने कभी क्लासिकल में पढ़ा हुआ है कि ग्रेफाइट्स की जो स्किन है वो हार्ड होती है, मैंने अप्लाई नहीं किया, लेकिन मैंने रिजल्ट देखा कि उसके बाद उसकी स्किन भी सॉफ्ट होनी शुरू हो गई और वेट कम होना शुरू हो गया। सबसे बड़ी बात क्या, उसको पीरियड स्टार्ट हो गए। पीरियड स्टार्ट होने के बाद पेशेंट को तो ये लगा बस जी मेंस्ट्रुएशन आने की जो गोली से मैं ठीक हो गई। ये हमको भी पता है, आपको भी पता है, पीरियड तो किसी और तरीके से भी लाए जा सकते हैं, एलोपैथी में बहुत अच्छा है कि वो भी पीरियड ला देते हैं, बट पीरियड आने से उसकी पर्सनैलिटी ठीक नहीं हो पाएगी। हाँ उस सिम्टम में रिलीफ हो सकता है, एज ए होल रिलीफ नहीं,
तो उस पेशेंट में ये हुआ कि उसके पीरियड आने शुरू हो गए और उसके मन की जो कॉन्फिडेंस उसमें अंदर नहीं था वो भी इम्प्रूव, बहुत अच्छा इम्प्रूव होया। सबसे बड़ी बात क्या आई उसमें, उसने बोला कि सर अब मैं ऐसा कोई कर्म बिल्कुल ही नहीं करती कि जो मेरी आत्मा मुझे गला नहीं देती। ये क्या किया, ये हमने सेंटर को ठीक किया। पेरिफेरी तो हो ही गई, एंग्विश जो मैं एमनोरिया का सिम्टम था वो तो हो ही गया, लेकिन हमने टॉप मोस्ट सेंटर को भी सुधार दिया। टॉप मोस्ट सेंटर सुधरा नहीं, सब कुछ ठीक होना शुरू किया। ये है सेंटर टू पेरिफेरी। इसके बारे में हमारे गुरु डॉक्टर एमल सैगल ने बहुत ही जोर दिया और हमें समझाया। ये सारी बातें सेंटर की हैं और सेंटर को मोस्टली इग्नोर किया जाता था पहले, सेंटर की बात तो सुनी ही नहीं जाती। अब ये बातें तो सेंटर की है ना, एमिनोरिया सेंटर से थोड़ी है, एमिनोरिया तो पेरिफ्री की बात है, ये तो फिजिकल बॉडी की बात है। तो बहुत अच्छा लगा गुरु जी की बातें सुन के, उनको प्रैक्टिस में जब मैं लाया तो इतनी अच्छा रिजल्ट मेरे को मिला। फ्रेंडली आप कोशिश करेंगे तो आप देखेंगे कि कैसा रिजल्ट इसमें मिला। ग्रेफाइट 30 की सिंगल डोज ने उस पेशेंट का पूरा व्यक्तित्व चेंज कर दिया। मेरी एक और छोटा सा केस याद आ गया, शायद मेरे अब भी याद है, एक ये बच्चे का केस था। ये बड़ा छोटा सा केस है। हाँ, तो वो बच्चा स्कूल में पढ़ने जब भेजा उसको, वो कोई जब पेशेंट उसे टीचर पूछते थे कोई जवाब, कोई मतलब कोई आंसर पूछते थे किसी भी क्वेश्चन, तो वो ऐसे ऐसे ना वो पूरा प्रॉपर जवाब नहीं दे पाता था। तो घर में भी वो तकरीबन तकरीबन ऐसा ही करता था। और सबसे ज्यादा उसकी माता ने जो बात बताई थी वो देखा कि सर ये रात को इतना बेचैन होता रहता है, ये बिल्कुल ही सोता नहीं है। आधी रात होती है तो ना एकदम ये कभी टांगे इधर मारता है, कभी इधर मारता है, कभी हाथ चलाता है, कभी पैर चलाता है, एकदम उठ के भी कभी कभी बैठ जाता है। बोला कि मेरे को तो नींद ही नहीं आती। है तो बड़ी सिंपल सी बात, इसको बहुत से एंगल से समझा जा सकता है, पर मैंने ऐसे समझने की कोशिश की थी वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और ये भी अपनी मन की बात बताते ही नहीं है, टीचर बड़े परेशान होते हैं, वो कह ही नहीं पाता। कोई भी बच्चे इसको तंग करते हैं, कुछ करते हैं, ये तब भी कुछ नहीं कहता। और इसको इतनी ज्यादा कॉन्स्टिपेशन रहती है, मतलब कभी कभी टॉयलेट में ब्लीडिंग भी हो जाती है। और काफी देर पहले इसको इसके सिर के ऊपर बॉयल्स, ऐसे इसको हम पंजाबी में फोड़े बोलते हैं, निकलते हैं ऐसे ऐसे पच्चीस टाइप्स उसके स्काल के ऊपर निकले थे। तो उसका तो हमने ट्रीटमेंट किया था, उसके ऊपर लोशन वगैरह लगाए थे हमने, वो तो एकदम सही हो गया। लेकिन उसके बाद में ये इसको बेचैनी रहती है, ये पहले बहुत अच्छा सोता था, अब ये बच्चा सोता नहीं है प्रॉपर रात को, ये परेशानी हो गई। और सबसे बड़ी बात है कि ये किसी बात का जवाब ही नहीं दे पाता प्रॉपर, तो एकदम ऐसे जैसे इसको कोई जक होती है, कोई इसको जैसे इसके मन के अंदर कोई प्रॉपर जवाब नहीं आता, ऐसा बिहेव करता है। तो मैंने वो समझने की कोशिश की, पहले एक दो और भी मेडिसिन दी मैंने, कोशिश की थी, वो उसका रिजल्ट अच्छा नहीं मिला। तो मैंने सीधी सी बात को ही पकड़ने की कोशिश की, दो चार बार जब पेशेंट ठीक नहीं हुआ तो मैंने देखा कि एक्चुअल में हम वही बात से पकड़ लेते हैं जो बात बिल्कुल टॉप में है, इसको हम प्रेजेंट डोमिनेंट और परसिस्टिंग बात बोल रहे हैं। तो ये उसका सिम्टम बड़ा अच्छा था कि एक तो रात को उसको जो बेचैनी होती थी, मैंने उसको और तो पहले रेस्टलेस में भी डॉक्टर देखा मैंने, सुबह
सुई हुआ, लेकिन रेस्टलेस उसकी मन की भी साथ में थी, बॉडी के साथ साथ। वो एकदम ऐसे ना, ऐसे जैसे आदमी कुछ बड़ी चिंताग्रस्त हो जाता है, ऐसे ही बैठा रहता था थोड़ी थोड़ी देर। तो मैंने सोचा कि बच्चे को एंग्जाइटी कैसे डालूं मैं, इसको क्या पता है एंग्जाइटी कैसे क्या होती है। तो वो सोचता रहता था कि मैं कल कैसे बताऊंगा, टीचर पूछेगी, मैं कैसे बताऊंगा, कैसे मैं जवाब दूंगा। उसको आता तो है वो, लेकिन फिर भी वो उठता नहीं था, इसीलिए वो रात को बेचैन रहता था। बहुत देर लगी मेरे को ये पेशेंट को समझने में, शायद आप लोग तो एकदम समझ जाओगे, पर मुझे काफी टाइम लगा। तो मैंने इसको एंग्जाइटी में डाला, एंग्जाइटी नाइट नाइट आफ्टर। तो इसमें चार मेडिसिन, चार पांच मेडिसिन थी, और सबसे ज्यादा जो माँ की मेन कंप्लेंट थी, उसने बोला कि ये जवाब नहीं देता किसी बात का। तो मैंने इसको आंसर हेजिटेटिंग में डाल दिया। तो जब ये देखा तो ग्रेफाइट अकेली मेडिसिन मिली मिली। तो फिर मैंने हिस्ट्री देखी, जब उस टाइम में मैं उसको थोड़ा प्रॉपर इतना और ज्यादा समझ नहीं पाया, तो मैंने उसको ग्रेफाइट्स दे दी। ग्रेफाइट्स देने के बाद में 10-15 मिनट के बाद में, 10-15 दिन के बाद जब पेशेंट मेरे पास आया, वो बच्चा पढ़ता था उस टाइम में, उसकी माँ ने सबसे पहले मेरे को ये बताया कि डॉक्टर साहब चलो दवाई बाकी काम तो करेगी या नहीं करेगी, तो जब होगा देखी जाएगी, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या हुई, तो इसको जो डॉक्टर में ब्लड आता था वो क्रैक्स पड़ जाते थे ना, वो नहीं पड़े। अब स्टूल इसका सॉफ्ट हो गया है पहले से, और खाना पीना भी कुछ ठीक खा रहा है पहले से, लेकिन स्टूल जो सॉफ्ट हो गया है। फिर नेक्स्ट टाइम उसको साइकिल देके जब लाया गया, तो फिर उसने बोला कि इसको जो रात की वो बेचैनी थी ना, वो भी काफी हद तक कम हो गई है, और जो जवाब देने की बात है वो नहीं अभी की इसने। अब यहाँ पर एक सवाल उठता है कि हम बात तो सेंटर की करते हैं, सेंटर टू पेरिफेरी की करते हैं, लेकिन पहले सेंटर क्यों नहीं ठीक हुआ? जो उसका जवाब देने की प्रक्रिया थी वो सीधी सेंटर के साथ रिलेटेड है, जो टॉयलेट की बात थी वो पेरिफेरी में आती, वो क्यों पहले बाल पहले क्यों ठीक हुई और ये पहले क्यों नहीं ठीक हुआ? यहाँ पर ये बात हमें सोचने के लिए मजबूर करती, और मैंने इसको कैसे समझा मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आपका अपना कोई ओपिनियन हो सकता है, बट मैंने उसको क्या समझा, जब सेंटर डिस्टर्ब हुआ, सेंटर डिस्टर्ब होने की वजह से बॉडी में कुछ कम्बुलेशन शुरू हो गई। वास्तव में ऐसा ही होता है, जब सेंट्रल हल्का सा डिस्टर्ब होता है उसका एक्सप्रेशन बॉडी में आता है। पेशेंट आपके पास बॉडी की कंप्लेंट लेके आएगा, कोई फीवर लेके आएगा, कोई हेडेक लेके आएगा, कोई ये नहीं बोलेगा कि जी मेरे सेंटर डिस्टर्ब हो गया है, मेरे उसको सेंटर को ठीक करने की दवाई दो। सेंटर तो हमने उसकी बातों में से पकड़ना है कि वास्तव में सेंटर में हो क्या है। तो वो जो बॉडी में उसके डिस्चार्जेस में और बॉडी की जो नॉर्मल प्रक्रिया है एजुमिनेशन एलिमिनेशन में क्या डिस्टर्बेंस हुई, जैसे हमें गुरु ने बताया है सहगल सर ने, कि एजुमिनेशन और एलिमिनेशन डिस्टर्ब होती है, और हमारी राइट मेडिसिन एलिमिनेशन और एजिमिनेशन को बरकरार कर देती है, यही पेशेंट का क्यूरेटिव एक्सपेक्ट है। तो इसलिए उसकी कॉन्स्टिपेशन पहले ठीक हुई, क्योंकि बॉडी में जो अकमुलेशन होके और ज्यादा डिस्टर्बेंस हो रही थी, उसकी एजिमिनेशन सेट होनी, एलिमिनेशन सेट होनी जरूर चाहिए थी। पहले उसका टॉयलेट ठीक हुई, उसका पेन ठीक हुआ, ब्लीडिंग ठीक हुई, उसके बाद उसकी नाइट की जो बेचैनी कम होनी शुरू हुई। फिर उसके बाद पेशेंट ने मेरे को बताया कि सर अब ये अच्छे से बोलता है, हमको ये तो नहीं पता था कि हम जैसे हम लेते हैं आंसर हेजिटेटिंग वगैरह, ये तो नहीं पता, लेकिन उसने ये बताया कि अब सर ये अच्छे से जवाब दे देता है, अब ये अटकता नहीं है। उसका पहले भी मैं भूल गया बताना, उसकी माँ ने यही बताया था, ये जवाब देते समय अटकता है, स्टैमरिंग और चीज होती है, अटकना थोड़ा सा हेजिटेट टाइप करना होता है, कि जैसे हेजिटेट देख देख के बोल रहा, जैसे कुछ आता नहीं ऐसा। अब आंसर हेजिटेटिंग वो भी उसका ठीक हो गया।
इस पेशेंट को भी मैंने ग्रेफाइट्स ही दिया। अब मेरे दूसरा केस याद आया था, तो एक ग्रेफाइट्स का केस, इसमें यही रूब्रिक आंसर हेजिटेटिंग एंग्जाइटी नाइट मिडनाइट आप। और एक बात मैं और आपसे शेयर करूंगा कि ये कोई जरूरी नहीं है, ग्रेफाइट्स ने तो अपना काम करना, आप किसी भी रास्ते से इसको पकड़ेंगे, जब ये अंदर जाएगी तो अपना काम करेगी। भले आपने मेंटल सिम्टम पे दी है, भले आपने फिजिकल पे दी है, भले आपने थर्मल पे दी है, भले आपने किसी भी चीज पे दी है, ऑल द मेथड्स आर गुड, बट आई फील माइंड टेक्निक इज मच मच बेटर। मुझे अच्छी लगती, मुझे लगा कि ये सबसे आसान, सबसे अच्छा और सबसे एक्यूरेट तरीका, जो हनुमान साहब की टीचिंग के हिसाब से सही आता है, वो सेंटर को पेरिफेरी करने का, यही सबसे अच्छा तरीका। तो ग्रेफाइट ने सेंटर भी ठीक किया, पेरिफेरी भी ठीक की, और सब कुछ उसका ठीक किया। आज के लिए हम इतना ही करेंगे, और मैंने कोशिश की अपनी छोटी छोटी बातें आपके साथ शेयर करने की। बेशक ये बहुत ही बड़ी बातें नहीं है, आप सबको पता है, लेकिन मुझे आज टाइम मिला है और मैं अपनी बातें आपके साथ शेयर करने आया हूँ। और मैंने 2 बजे आता, मैंने आपके साथ शेयर किया, जो अच्छा लगे आपने इसको यूज करके देखना। मेरा दावा नहीं है कि ये सब कुछ ठीक है, मैंने किया, मुझे ठीक लगा, आपने करके देखना, अगर आपको ठीक लगे तो आपने इसको जरूर यूज करना। अगेन आई सैल्यूट डॉक्टर एम एल सहगल सर, जिन्होंने इतनी अच्छा शिक्षा दे के हम सब लोगों को नवाजा। आज होम्योपैथी में एक बड़ा, इतना अच्छा रेवोल्यूशन जो आ रहा है, वो सर की वजह से आ रहा है। इतने बड़े बड़े केस जिनको हमने कभी सोचा ही नहीं था, अभी हम आगे मिलेंगे तो उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि कौन सी पॉसिबिलिटीज होम्योपैथी में पॉसिबल हो सकती हैं, वो हमारी गुरु की शिक्षा के द्वारा हो रही है। थैंक्स वेरी मच, आज के लिए इतना ही, कभी बात बैठेंगे। थैंक यू सर, थैंक जी ओके थैंक यू। थैंक एक्सीलेंट सर, बहुत बढ़िया सर, बहुत कुछ सीखने को मिला सर। थैंक यू सर, थैंक थैंक्स यू आपका सो भी, मच सब सर, लोगों का। थैंक यू सो मच सर। प्लीज मैंने जी स्पेशली डॉक्टर। आपके बारे में अपने क्लासेस में, अपने कॉलेज में, अपने स्टूडेंट्स के